हाय गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल R1 इमरान। Yamaha R15 इस बाइक में इंजन में साउंड आगे बहुत ज़्यादा आ रहा है। इंजन स्टार्ट करके चेक करेंगे साउंड कितना ज़्यादा आ रहा है करके बताएंगे। देख सकते हो साउंड आगे बहुत ज़्यादा आ रहा है। इसके कैबिन एडजस्टमेंट करेंगे ओपन करके, फिर देखेंगे क्या जाके है क्या है करके। ओपन करने के बाद फिर देखेंगे। I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can't and I won't. That's what guides me the most. You lies, I'll do what I want. R15 V3 टॉप मैग्नेट में इस तरीके से मार्क रहता और मैग्नेट भी लाके इस बोल्ट के स्टडी रहने का ये टॉप है। सही टाइमिंग करा बोले तो V3 की इस तरीके से टॉप पे रख लेके लॉकर्स को एडजस्टमेंट करना पड़ता। देख सकते हो लॉकर्स आगे कितना प्ले है करके इस तरीके से है बोले तो साउंड ज़रूर आता बाइक में। इतना ज़्यादा प्ले नहीं रहने का लॉकर्स आगे। साइड से तो हाथ आता नहीं है। देख सकते हो लॉकर्स आके बहुत ज़्यादा प्ले है। हाथ से शेक करे बोले तो भी प्ले आ रहा है। देखेंगे टॉप पे लग ले के एडजस्टमेंट करना पड़ता लॉकर्स को। क्या टॉप पे नहीं लग के ऊंचा एडजस्टमेंट करे बोले तो वाल्स बेंड हो जाते, बोर सीज हो जाता बाइक आगे। मेन पॉइंट टॉप पे लग लेना, लॉकर्स को एडजस्टमेंट करना पड़ता। किसी भी गाड़ी रहे तो लॉकर्स को एडजस्टमेंट करने के लिए फर्स्ट टॉप पे सेट कर लेना पड़ता। टॉप पे सेट कर लेने के बाद लॉकर्स एडजस्टमेंट करना। लॉकर्स का एडजस्टमेंट तो पूरा ख़त्म हो गया करके बोले तो इस तरीके से देख सकते हो। टॉप साइड आके बड़े वाल साइड आके अभी थोड़ा एडजस्टमेंट है और छोटे वाल साइड आके एडजस्टमेंट पूरा ख़त्म हो गया। इस तरीके से एडजस्टमेंट कर रहे हैं। पूरा एडजस्टर पूरा ख़त्म हो गया अगर बोले तो लॉकर्स के बेरिंग डैमेज हो गए होते। हम इंजन ओपन करके चेक करेंगे। I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can't and I won't. That's what guides me the most. You lies, I'll do what I want. तो लीकेज है। बेरिंग स्टक हो गई। कल से ये होता है। चपकी चली स्टक का तो साउंड आता नहीं दिया।
इतना लाकर अरेंजमेंट करेंगे साउंड आवा। हेलो दोस्तों, ज़्यादा से साउंड आता है बोले तो लाकर इस तरीके से बेरिंग रहती है, बेरिंग जा गया है, बाल्स टाइप बेरिंग है। R15V3 का कैमशाफ्ट लॉकर्स इस तरीके से रहते, बड़ा वाल साइड आके इस तरीके से लॉकर रहता और कैमशाफ्ट भी आके सही है। हमें इस बाइक में आके सिंगल लॉकर जाके रहने से हमें सिंगल लॉकर ही चेंज करेंगे, क्योंकि जो स्पेयर जाके है वही स्पेयर को चेंज करना पड़ता, क्योंकि फजूल में खर्चा नहीं करना, क्योंकि कैमशाफ्ट लॉकर्स पूरे जाके गए बोले तो बहुत ज़्यादा बिल आई थी कस्टमर को। इसलिए हमें जो स्पेयर जाके है वही सामान डाल के इस बाइक को ठीक करके दे डालेंगे। इस तरीके से फर्स्ट आके कैमशाफ्ट को सेट कर लें। इस तरीके से फ्री से घूमना पड़ता कैमशाफ्ट आके, और लॉकर्स आके बड़े वाल साइड का इस तरीके से रहता और बुश टाइप रहता है, क्योंकि एक ही लॉकर में दो लॉकर एडजस्टमेंट है, ये दो लॉकर्स रहते पूरे बोला करके बोले तो 3 लॉकर्स बाइक है। V3 रहने से 3 लॉकर्स है ये इस बाइक में। इस तरीके से फर्स्ट आके पिंस को लगा लेके वाचर रख लें, वाचर के बाद आके छोटा सा लॉकर्स रहता, 2 लॉकर्स घूमने के लिए सब सेपरेट से उसको पिन साइड दिए। इस तरीके से रहता सेटिंग आके बड़े वाल साइड का। इस तरीके से बुश टाइप रहता, बुश में आके स्प्रिंग को अटैच करना पड़ता, हमें इस तरीके से सेट कर लेना पड़ता बाइक के हेड में आके। सेम इसी तरह लॉकर्स को सेट कर लेना पड़ता, देख के ध्यान में रख लें। इस स्प्रिंग को और बुश को आके सेंटर में बुश टाइप रहता और लॉकर्स के पिन को हमें सेट कर लेना पड़ता। इस तरीके से प्रेस कर ले बोले तो सही से सेट हो जाता लॉकर आके। और 2 लॉकर्स घूमने के लिए सेपरेट से पिन दे के है, उसे हमें हेड कैप फिट करते वक्त आके ध्यान में रख ले, प्रेसिंग करके हेड कैप फिट कर लेना पड़ता, नहीं करके बोले तो एक लॉकर्स आके डिवाइड हो जाता, साउंड आके टिक टिक करके ज़रूर आता बाइक में। इस तरीके से पिन रहती, पिन को प्रेस करके हेड कैप बिठाना पड़ता, क्योंकि इस बाइक में हमें सिंगल लॉकर जा खाने से सिंगल ही लॉकर डाल रहे हैं। लॉकर्स के रेट तो बहुत ज़्यादा है इस बाइक के, क्योंकि बिल हमें लंबी चौड़ी नहीं करने का, जो भी कस्टमर है उसे खुश करके भेजने का, बाइक सही से रेडी करके और पेमेंट भी आके थोड़ा कम हुआ करके बोले तो कस्टमर आके खुश हो जाता। इस तरीके से हमें वर्क करना पड़ता, जो सामान जाके है वही सामान को चेंज करेगा बोले तो अच्छा रहता, नहीं करे बोले तो फजूल में ये सामान वो सामान पूरा लंबी चौड़ी बिल हो जाती, नहीं करे बोले तो। इस तरीके से जो स्पेयर जाके है वही स्पेयर को डाल लेना पड़ता। वहाँ R15 को वही जेन्युइन पार्ट ही डालें, क्योंकि डुप्लीकेट पार्ट डालने की वजह से आके इंजन आके बहुत ज़्यादा गलीज सा साउंड रहता बाइक में, बिल्कुल भी इंजन आके सेट नहीं होती। इसलिए हमें जेन्युइन पार्ट डालेगा बोले तो इंजन आके बहुत स्मूथ से खेलती, ध्यान में रख लें, जेन्युइन पार्ट ही डालें। वहाँ R15 को डुप्लीकेट डालने से नहीं सेट होता इस बाइक का। हेड गैस्केट रहने दो, बोर पैकिंग रहने दो, जो भी स्पेयर है वही डालें, वही डालने से हमारी बाइक आके ऑयल लीकेज करके थोड़ा स्टार्टिंग ट्रबल करके बोल के ये करके वो करके नहीं आते, इसलिए हमें जेन्युइन पार्ट डालना पड़ता। हमारा हेड सेटिंग तो पूरा सेट हो गया। इस तरीके से पिन आके हमको लॉकर्स को सेंटर में पिन आके अटैच हो जाती, इसलिए हमारा 2 लॉकर्स एक ही दफ़ा फिरते। इस तरीके से पिन आके एक्शन रहना, नई एक्शन है कर बोले तो भी आपको लॉकर्स का साउंड आगे ज़रूर से रहता, देख सकते हैं। अब वो लॉकर्स को आके तो हमें हेड तो भी फिट कर लेंगे। मेन ज़रूरी बात क्या है बोले तो हेड गैस्केट आके कंपनी का डालें, नहीं करके बोले तो थोड़ा भी लीकेज हो गया करके बोले तो कूलेंट ऑयल इंजन ऑयल आके 2 भी मिक्स हो जाता, मिक्स हो जाने की वजह से आके इंजन आके बोर को आ जाती, देख के ध्यान में रख लें। हेड गैस्केट आके वही डालें,
नहीं करके बोले तो पूरा का पूरा इंजन आके डैमेज होया था। बोर को आया थी या क्रैंक भी फेल होया था, नहीं बेरिंग भी फेल होया थी, क्योंकि कूलिंग ऑयल आके पतला सा रहता, स्मूथनेस नहीं रहता, इसलिए हमें आके पानी डाले सर का होया था इंजन में। कूलिंग ऑयल बहुत डेंजर है, इसलिए हमें हेड गैस कट आके ओरिजिनल डालें, क्योंकि थोड़ा भी मिस्टेक हो गया यार बोले तो इंजन ऑयल कूलेंट ऑयल दो मिक्स होया कि इंजन आके फुल बोर को आया थी। ध्यान में रख लें, हेड गैस कट आके वही डालें। And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. R15 V3 बाइक की सही टाइमिंग किस तरह सेट करते हैं, क्या करके बोल के वो भी बताएंगे। टाइमिंग भी लाके टॉप पे रख लेके, फर्स्ट आके मैग्नेट टॉप पे रख लेके इस तरीके से घुमा लें, मैग्नेट को सही से टॉप पे रख लेके टाइमिंग रखें। थोड़ा भी एक पॉइंट भी मिस्टेक हुआ करके बोले तो वाल्स आके बेंड आ जाते, इसलिए हमें ध्यान में रख लें, टाइमिंग आके करेक्ट से सेट करें। नहीं करा बोले तो स्टार्टिंग भी बहुत ज़्यादा ट्रबल रहती और माइलेज भी बिल्कुल भी नहीं आती बाइक, इसलिए हमें टाइमिंग आके करेक्ट से सेट कर लेना पड़ता। इस तरीके से टाइमिंग आके व्हील को करेक्ट से सेट कर लें। कैमशाफ्ट में आके इस तरीके से पिन रहती, टाइमिंग व्हील निकाल लेके इस तरीके से पिन को अटैच कर लें। क्लैंप में एक सेटिंग रहता है इसका, इसी तरीके से बोल्ट को लगा लें। इस तरीके से दो मार्क आके स्टडी रहने का, टाइमिंग व्हील का मार्क और हेड में क्लैंप फिट करे ना फर्स्ट, उसका मार्क आके स्टडी रहने का। मैग्नेट में इस तरीके से मार्क रहता छोटा सा, इस गाड़ी के स्टडी रहने का। ये टॉप है, ये टॉप पे रख लेके सही टाइमिंग सेट कर लें इस तरीके से। कूलिंग ऑयल मोटर आके इस तरीके से फिट कर लेना पड़ता हमको, क्योंकि मोटर का शाफ्ट रहता ना, इस तरीके से शाफ्ट रहता मोटर का, और टाइमिंग व्हील का बोल्ट रहता, उसे गाड़ी रहती करेक्ट से इस गाड़ी में आके, इसी गाड़ी में आके फिट करना पड़ता। प्रेस करे बोले तो करेक्ट से सेट हो जाता। और लॉकर से पिन का इस तरीके से पिन रहती है, ऑक्शन देना पड़ता। लॉकर्स की पिन आके ऑक्शन दी करके बोले तो लॉकर्स में आके सही से पिन आके सेट हो जाती करके, मतलब इस तरीके से पिन रहती। इस मोटर को आके प्रेस करके फिट करना पड़ता, क्योंकि अंदर वाली लॉकर्स है ना, लॉकर्स में पिन आके करेक्ट से आके प्रेस हो जाना। नहीं करे बोले तो लॉकर्स साउंड रहता। इस तरीके से इंजन को आको फिट कर ले, R15 V3 इंजन को इस तरीके से हेड सेटिंग कर ले, बिल्कुल भी साउंड नहीं आता। लॉकर्स पूरा एडजस्टमेंट कर लेगी, इस तरीके से इंजन फिट कर लेगा बोले तो बिल्कुल भी ट्रबल नहीं रहती। सही तरीका बोले तो इस तरीके से सेट कर लेना पड़ता। फर्स्ट आगे मेन पॉइंट हो, कूलिंग ऑयल भी चेक कर लें। कूलिंग ऑयल थोड़ा भी कम है करो बोले तो कूलिंग ऑयल डाल दें, क्योंकि रेडिएटर में कूलिंग ऑयल आने से इंजन आके हीट बिल्कुल भी नहीं होती। वो कितना भी फास्ट जाओ कूलिंग ऑयल आके इंजन को आके थोड़ा कूल रहता। इस तरीके से रेडिएटर में और नीचे तरफ आके टैंकी रहती, टैंकी में कूलिंग ऑयल डालें इस तरीके से। और हमें बाइक भी स्टार्ट करके बताएंगे किस तरह इंजन सेट हुई क्या करके बोल के, देखेंगे कैसा सेट होती क्या करके बोल के। देख सकते हो लॉकर्स का साउंड आके पूरे से पूरा कम हो गया। इस तरीके से लॉकर्स चेंज कर दें, लॉकर ट्रबल है बोले तो हेड आके इस तरीके से फिट करना पड़ता।